भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। अलेक्सा मेरा शकल कैसा है? तेरा शकल सुअर जैसा है। पर तुमने तो कहा था मैं हैंडसम हूँ। अबे सुअर, मैंने तो मजाक किया था। तू सुअर, तेरा बाप सुअर, तेरा पूरा खानदान सुअर। अलेक्सा आई लव यू। चुप, ठरकी लड़की नहीं मिला तो हमको लाइन मारेगा। No, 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 no. भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। भाई पार्टी बोल के लंगर का बिरयानी खिला दिया ना, मेरा पेट दर्द कर रहा है। पिछवाड़ा चल रहा है। एलेक्सा आज मुझे हल्का हल्का क्यों लग रहा है? तुमने आज चड्डी नहीं पहनी है इसलिए तुझे हल्का हल्का लग रहा है। एलेक्सा मेरे पापा को फोन लगाओ। तेरे कौन से वाले बाप को? एलेक्सा मेरी कोई गर्लफ्रेंड क्यों नहीं बनती? तुम्हारे जैसा चमार का कोई गर्लफ्रेंड नहीं बनेगा। Emotional damn. पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। एलेक्सा मेरी शादी कब होगी? अबे चमार, पहले पैसा कमा। No, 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 no. No, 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 no. मजा आया।